तो आज आया है हमारे पास बोलेरो BS6। इसमें प्रॉब्लम है DPF एरर नो स्टार्ट 580 किलोमीटर। तो चलिए मशीन ला कर देखते हैं। इसमें फॉल्ट है डाउन स्ट्रीम नॉक सेंसर। पहले इसको देखते हैं कि क्या है। तो देख सकते हैं नॉक सेंसर का वायर जो है वो पूरा कटा हुआ है। इसको बाहर निकालते हैं खोल के। उतना वायरिंग करना मत छोड़ दे। तो देखिए इसका जो एक पिन है वो अंदर से खींचा चुका है। तो सेंसर को रिप्लेस करते हैं। सेंसर नया डालते हैं इसमें। तो हमने सेंसर को लगा दिया है, अब देखते हैं। तो इसमें ACR का फॉल्ट है वो है अभी तक। तो और इसका जो है यूरिया डोजिंग वाल्व वो भी पूरा चौक था, इसको क्लीन किए, अभी भी एरर दिखा रहा है। तो यूरिया डोजिंग वाल्व को स्प्रे कराते हैं, देखते हैं करता है कि नहीं। तो देख सकते हैं किट किट की आवाज़ कर रही है। यूरिया स्प्रे हो रहा है। तो अब फिटिंग करते हैं पूरा इसको। तो अब चलते हैं ट्रायल में। इसको चलाना पड़ेगा कम से कम 10-15 किलोमीटर। तो लाइट अभी भी है। तो कम से कम 10-15 किलोमीटर चलाना पड़ेगा। तो चलाते हैं। तो देख सकते हैं जो एरर दिखा रहा था वो लाइट तो चला गया है। DPF वाला लाइट चला गया है। केवल चेक लाइट है, तो इसको हम क्लियर कर लेंगे। तो देख सकते हैं गाड़ी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है, सभी लाइट जा चुका है।